प्रवासी जुलाई कोल्हापुर से आने वाली नागपुर जाने वाली ट्रेन कोल्हापुर नागपुर है। फ्रेंड्स, अभी हम लोग पहुंच चुके हैं कुरुडवाड़ी जंक्शन पे और यहाँ से अभी ये ट्रेन लेगी कुरुडवाड़ी लातूर वाला लाइन। और मैं पहली बार जा रहा हूँ इस लाइन पे, इस ट्रेन से। और फ्रेंड, जिस लाइन से हम कुरुडवाड़ी पहुँचे इस ट्रेन से वो थी मिरज कुरुडवाड़ी लाइन। अभी ये जाएगी कुरुडवाड़ी लातूर वाली लाइन में। और इस लाइन में मैं पहली बार ट्रैवल करने वाला हूँ तो बड़ा मज़ा आने वाला है और मैं देखूँगा कि ये रूट कैसा है।
रुपए में चलो भेल। ये भेलपुरी इधर चलो भाई। ये भेल वाला इधर भेल। ये मसाला भेल। ये मसाला भेल।